तो गाइस आज करा है हमने चेजी के बच्चों के साथ फ्रैंक। देखो चेजी के बच्चे हम यहाँ लाए हुए हैं और ड्रम में रखे हैं, ये धूप सेक रहे हैं और चेजी वहाँ परेशान हुई है कि मेरे बच्चे गए कहाँ। आज पूरे पिंजरे की सफाई करी हमने सब। ये देखो चेजी ढूंढने में लगी है। चेजी कहाँ गए तेरे बच्चे? भाग गए, हमने दे दिए तेरे बच्चे, दे दिए तेरे बच्चे नीचे, हमको तेरे बच्चे नीचे दे दिए हमने। देखने में लगी है और पूंछ ला ली है कि कहाँ है। चेजी तेरे बच्चे चले गए, सब जगह देख रही है और पानी पीने लग गई है।